अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो आज हम आपके लिए वापस से एक न्यू पास्ते की रेसिपी लेकर आए जो कि बच्चों के साथ साथ बड़ों को भी काफी पसंद आती है और इसे बनाने में टाइम भी नहीं लगता और बनता है बहुत ही मजेदार। चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ। यहाँ हमने आधा किलो बोनलेस चिकन ले लिया है और इस तरह से बोटियां भी बना ली है। आप जिस शेप में चाहे बोटियां कट कर सकते हैं, ये आपकी मर्जी है। अब हम चिकन को मैरिनेट करेंगे। सबसे पहले हम इसमें डालें तिक्का बोटी मसाला पाउडर का तकरीबन 1 चम्मच। 1 चम्मच डालेंगे लाल मिर्चों को पाउडर। 1 चम्मच डालेंगे कुटी हुई लाल मिर्च का। 1 चम्मच डालेंगे रोस्ट किए जीरे पाउडर का। 1 चम्मच डालेंगे लहसुन अदरक का पेस्ट। आधा चम्मच भर के मैंने इसमें नमक का डाला है। थोड़ा सा हम इसमें दही डालेंगे। आधा चम्मच भर के हमने इसमें काली मिर्च पाउडर डाला है। अब इन सब चीजों को चिकन के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि सारा मसाला हमारे चिकन पे अच्छे से लगे। तभी हमारी बोटियां बहुत ही टेस्टी और मजेदार बनेगी। बोटी और मसाला तो अच्छे से लग गया है। अब इसे 10 से 15 मिनट तक ब्रेक देंगे ताकि ये अच्छे से मैरिनेट हो। बोटियों को मैरिनेट किए तकरीबन 15 मिनट हो चुके हैं। यहाँ हमने एक पैन लिया और उसमें डाला है थोड़ा सा तेल। इसी तेल में हम फ्राई करेंगे बोटियों को जो हमने मैरिनेट किए। बोटियों को पैन में डालने के बाद एक बार अच्छे से हिला लेंगे ताकि एक दूसरे से चिपक कर ना पके। यहाँ पर आप देख सकते हैं सारी बोटियों को हमने एक दूसरे से अलग कर लिया है। अब इसे कवर कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर 10 से 15 मिनट तक पकने देंगे क्योंकि बोनलेस चिकन है, इसे पकने में ज्यादा टाइम नहीं लगेगा, इतना ही टाइम काफी है। याद रखेंगे बोटियां पकाते हो हमारी फ्लेम मीडियम ही होनी चाहिए ताकि हमारी बोटियां नीचे जले ना। तकरीबन यहाँ 15 मिनट हो चुके, हम चेक करेंगे कि हमारी बोटियां पकी है कि नहीं पकी। और यहाँ खुद देख सकते हैं बोटियां हमारी अच्छे से पक चुकी है। अब जो पास्ते के लिए हमें वेजिटेबल्स कट की है वो डालेंगे। सबसे पहले हम इसमें डाल रहे हैं शिमला मिर्च जो कि हमने 1 से 2 ही काटी थी जिस तरह चॉप कट करके। और साथ ही डालेंगे एक प्याज इस तरह से बारीक कट करके। 1 से 2 मीडियम साइज टमाटर को भी हमने चॉप कट कर लिया था, वो भी डालेंगे। सब्जी को हमने वैसे ज्यादा पकाना नहीं, बस कच्चा पका खत्म हो जाए तब तक ही इसे पकाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सब्जियां जो हमने डाली थी उनका कच्चा खत्म हो चुका है, यानी चिकन और वेजिटेबल का मिक्सचर हमें पास्ते के लिए चाहिए था रेडी है। और यहाँ पर हमने 2 टाइप के पास्ते की शेप को पहले से ही बॉईल कर लिया, इससे हमारा काफी टाइम बच गया। अब जो चिकन और वेजिटेबल का मिक्सचर हमने रेडी किया था वो डालेंगे इसके ऊपर और साथ ही डालेंगे इसके ऊपर केचप और मायोनीज। इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा पास्ते में। और इस तरह से हमने बहुत ही मजे का पास्ता तैयार कर लिया है। आप भी पास्ते की रेसिपी एक बार जरूर ट्राई कीजिएगा। उम्मीद है आपको पास्ते की रेसिपी वाकई बहुत ही पसंद आएगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा ताकि हम आपके लिए ऐसी नई और इंटरेस्टिंग वीडियो लाते रहें। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।